टू द पॉइंट प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का विषय है रूहदार मैकेनिकल वेंटिलेटर। सबसे पहले देखते हैं यह चर्चा में क्यों है। आईआईटी बॉम्बे, एनआईटी श्रीनगर और इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी यानी IUST अवंतीपोरा, जम्मू कश्मीर के इंजीनियरिंग छात्रों की एक टीम ने मैकेनिकल वेंटिलेटर बनाया है। इसका नाम रूहदार रखा गया है। आईआईटी बॉम्बे के इंडस्ट्रियल डिजाइन सेंटर के प्रथम वर्ष के छात्र जुल्कार नैन इसके प्रोजेक्ट हेड हैं। आइए देखते हैं क्या है रूहदार। यह एक कम लागत वाला मैकेनिकल वेंटिलेटर है। स्थानीय स्तर पर उपलब्ध सामग्रियों का उपयोग करके यह वेंटिलेटर बनाया गया है। IUST के डिजाइन इनोवेशन सेंटर यानी DIC में इसे डिजाइन किया गया है। इस वेंटिलेटर को बनाने में बुनियादी मापदंडों जैसे टाइडल वॉल्यूम, श्वास प्रति मिनट, इंस्पिरेटरी एक्सपेरेटरी रेशियो आदि का ध्यान रखा गया है। वेंटिलेटर के निर्माण में 3D प्रिंटिंग और लेजर कटिंग जैसी तकनीक का प्रयोग भी हुआ है। आइए कुछ अन्य महत्वपूर्ण बातों को देखते हैं। यह वेंटिलेटर गंभीर रूप से बीमार कोविड-19 के मरीजों को सांस लेने में अहम भूमिका निभा सकता है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक कोविड-19 से संक्रमित होने वाले लोगों में केवल 5% लोगों की ही हालत गंभीर हो रही है जिन्हें वेंटिलेटर की जरूरत है। टीम के लिए इस प्रोटोटाइप वेंटिलेटर की लागत 10,000 रुपए रही, जो अस्पतालों में उपयोग होने वाले लाखों रुपए के कीमती वेंटिलेटर से काफी कम है। मेडिकल परीक्षण के बाद मंजूरी मिलने पर बड़े पैमाने पर वेंटिलेटर का निर्माण किया जाएगा। डिजाइन इनोवेशन सेंटर भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय की एक पहल है। आइए अब नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। रूहदार नामक वेंटिलेटर का निर्माण IIT बॉम्बे, NIT श्रीनगर और IUST अवंतीपोरा के इंजीनियरिंग छात्रों की एक टीम ने किया। IUST डिजाइन इनोवेशन सेंटर में इसे डिजाइन किया गया। डिजाइन इनोवेशन सेंटर मानव संसाधन विकास मंत्रालय की एक पहल है। उपर्युक्त में से कौन से कथन सत्य हैं? केवल 1 और 2, केवल 2 और 3, केवल 1 और 3 या फिर उपर्युक्त सभी? सही उत्तर है ऑप्शन डी।